जैसा कि आप लोग देख सकते हैं कि आज का दिन, कल का दिन था 25 ग्राम का, लेकिन आज का दिन हो चुका है 75 ग्राम का। ठीक है, अभी तो ठंडी का मौसम चल रहा है ना, ऐसा डिंकर होता है। ठीक है ना, ये कम से कम 200 डिंकर है, इसी में ये लोग चूजा ये जो है पानी पीता है। ठीक है, ये पूरा पैक है। ये इसको बोला जाता है स्वेटर बोला जाता है। ठीक है ना, ये कूलिंग है। गर्मी का दिन में ये इधर से ठंडी हवा आता है और ये कवर लगा हुआ है। ठीक है, दोनों साइड में लगा हुआ है। एक हाउस में चिकन होता है 50,000। अभी चूजा तो काफ़ी छोटा है, 75 ग्राम का हो चुका है, इसीलिए इतना कम दिखाई देता होगा। ठीक है ना, जैसे जैसे बड़ा होता जाएगा ना, पूरा ये जगह फुल हो जाएगा। ठीक है, इधर से लेके उधर तक पूरा फुल हो जाएगा। इधर खाली है ना, ये बोरी लगा कर घेरता है। बाद में जैसे जैसे बड़ा हो जाएगा, ये बोरी पीछे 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 चलता रहेगा। ठीक है, अगर वीडियो पसंद हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को लाजिम सब्सक्राइब कीजिएगा। ठीक है, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।